अगर आपको भी गेमिंग पीसी बिल सेटअप करवाना तो मेरा नंबर नीचे दिया हुआ है। ये मैंने कस्टमर को गेमिंग पीसी बिल सेटअप करके दिया है। इसमें प्रोसेसर है Ryzen 5600G और मदरबोर्ड है B550 MDH3H और 16 GB की 2 रैम है कॉर्सर की और ग्राफिक कार्ड है 4060 Ti और SSD है XPG की 1 TB और मॉनिटर है। अगर आपको भी ऐसे गेमिंग पीसी बिल सेटअप करवाना तो मेरा नंबर नीचे दिया हुआ है, आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो।